वालेकुम नाजरीन आप देख रहे हैं डेली टिब्बी टोट के नाज्रीन आज हम आपके लिए एक अहम वीडियो लेकर आए हैं जिसका आपको शिद्दत से इंतजार था ये कब्ज के बारे में है जिसको कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं ये मामला ऐसा है कि पाकिस्तान का कोई घर ऐसा नहीं है जो इस मर्ज से ना बचा हो कोई ना कोई फ़र्द किसी न किसी हिस्से में इसमें मुबतला है बुनियादी तौर पर जो कब्ज है ये आंतों की सोजिश से होती है या इस बाज़ात उनके फेल की कमी और कोताही की वजह से है आपने बारह ये लफ्ज़ सुना होगा कि कब्ज़ को उमुल अमराज भी कहा जाता है कि जिसकी वजह से तमाम बीमारियाँ जन्म लेती हैं जिसमें आपका गैस का बढ़ जाना पेट का फूल जाना और सर में दर्द रहना और बहुत से इलामत हैं जो सिर्फ़ कब्ज़ की वजह से होती हैं कुछ लोगों को तो ये कब्ज़ होती है कि इलाज ना करवाने की वजह से मुस्तिल इस बीमारी में मुबतला रहते हैं और बाद लोगों को आर्जी तौर पर होती है उसके भी कुछ इसबाब हैं कि आप लोगों का कोई ऐसा खाना पीना खाते हैं कि जिसमें आपको गज़ा हज़म नहीं होती जैसे आज कल नॉर्मली ये सुबह नान चने का जो नाश्ता होता है इसमें गजा हज़म नहीं होती इसके अलावा कोई ऐसी चीज़ खाई है कि जिसकी वजह से रुकावटें पैदा हो गई हैं आंतड़ियों कीत कमज़ोर हो गई है और हजम ही हो रही तो इस वजह से ये मसला होता है बहरहाल हम आपको जल्द अज़ जल्द इसका इलाज बताने वाले हैं इलाज आपने ग़ौर से सुनना है कि आपने सिर्फ़ एक ऐसी चीज़ का कहवा बनाना है सौंफ का सिर्फ़ आपने सौंफ का एक चम्मच डालना है और उसको अच्छी तरह उबालना है नाजरीन जब उसको तीन चार उबाले आ जाएंगे तो ये आपका कावा तैयार है आपने उसको पुन के कप में डालना है और कप में डालने के बाद एक चम्मच सिर्फ कस्टर्ड ऑयल का डालना है यह आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा और उसके बाद आपने जायके के हिसाब से शहद या शक्कर डाल लें तो नाजरीन ये इतना कीमती कावा है कि जो आपके पेट की तमाम सोजिश आंतों की सोजिश मेदे की सोजिश को दूर कर देता है और कब्ज़ से फौरी निजात हासिल कर लेता है और इसके पीने से आपको कभी कब्ज नहीं होगी और अगर आपको कब्ज का पुराना दायमी मसला है तो आप इसको मुस्तकिल तीन चार दिन इस्तेमाल कर सकते हैं तो नाजरीन तीन चार दिन इस्तेमाल करने से दायमी कब्ज़ को भी काफ़ी हद तक फ़र्क महसूस होगा तो नाजरीन आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो लाजमी चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करें और इसके अलावा आपको कोई भी बीमारी है उसके मुताबिक आप कमेंट्स में बताएं इनशाला आपको उसके मुताबिक वीडियो मिल जाएगी